क्या आपने कभी ऐसा पक्षी देखा है जिसके सिर पर ताज होता है? ये है कॉमन हूपो, जिसे हिंदी में हुदहुद कहते हैं। इसके सिर का ये ताज इसे बाकी पक्षियों से बिल्कुल अलग बना देता है। मजेदार बात ये है कि ये अपना घोंसला खुद नहीं बनाता, बल्कि पेड़ों के खोखले हिस्सों में आराम से रहता है। और एक चौंकाने वाली बात, इसके घोंसले से अजीब सी बदबू आती है, क्योंकि मादा हूपो एक खास तरल छोड़ती है जो शिकारी जानवरों को दूर रखता है। ये ज्यादातर अकेले घूमता है और अपनी लंबी चोंच से जमीन के कीड़े पकड़कर खाता है। कहते हैं जहाँ हूपो होता है वहाँ की हवा और जमीन आज भी शुद्ध होती है। क्या आपने कभी इस ताज वाले पक्षी को देखा है? कमेंट में जरूर बताएं।